सिल्वर और ब्लैक कलर में आता है, जिससे काफ़ी अच्छा दिखता है। अगर आपकी मीडियम फैमिली है और आप बजट फ्रेंडली अगर कोई ओवन देख रहे हैं तो आप इस कन्वेक्शन के साथ में जा सकते हैं। इस कन्वेक्शन में आप बेकिंग कर सकते हैं, कुकिंग कर सकते हैं, ग्रिलिंग कर सकते हैं, रीहीटिंग कर सकते हैं, डिफ्रॉस्टिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इस ओवन का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, जहाँ से आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। Okay.